जय माँ जगदी की दोस्तों, आप सभी को मेरा प्यार भरा प्रणाम। मैं हूँ लक्ष्मी कैंतुरा और स्वागत करती हूँ आपका आज के एक छोटे से प्यारे से ब्लॉग में। तो दोस्तों, आज की जो ब्लॉगिंग की शुरुआत हो रही है वो 11:30 बजे से हो रही है। अगर मैं आज के मौसम की बात करूँ दोस्तों, तो मौसम आज का ऐसे बारिश वाला हो रखा है। 2026 की पहली बारिश है दोस्तों। बारिश भी क्या है कि हल्की फुल्की बूंदाबांदी हो रही है, ज़्यादा कुछ भी नहीं है और पूरी सर्दियाँ निपट गई हैं, लेकिन बारिश का नामो निशान नहीं था। आज हल्की फुल्की बारिश हो रही है, तो देखते हैं होती है या नहीं होती है। तो यहाँ पे ये हल्के फुल्के मेरे मम्मी के ये लहसुन का पौधे, और ये देखिए, और ये यहाँ पे ना पंचमी मनाने के लिए मेरी मम्मी ने थोड़ा बहुत जौ बो रखे थे, लेकिन इस साल हमारी पंचमी है नहीं दोस्तों। मतलब हमारे त्यौहार है नहीं मेरी मम्मी लोगों के, क्योंकि ताऊजी गुजर रखे हैं, तो इस साल हम कोई भी फेस्टिवल नहीं मना सकते, तो हमने पंचमी भी नहीं मनाई। तो दोस्तों, आज हमारा यहाँ पे डायरेक्टली दाल भात बना है। ये दाल है, राजमा की दाल है, राजमा और चावल बना है। आकू आजा बेटा खाने। दाल भात बनाए भाई, डायरेक्ट भुज भी कान करब गोभी भुज फोड़े ना। तो हमारा खाना में आज दाल भात बना है, तो डायरेक्टली हम दाल भात खाएंगे। ए मेरी माँ जी, बाबा, मुझे ना ऐसे थतराहट हो रहा आज, पता नहीं क्यों हो रहा, कमजोरी जैसे आ रही है मेरे को ना, पता नहीं क्यों। ये देखो, ये बांदर को देखो। हेलो आकू, गुड मॉर्निंग। क्या तो खाना हो? आज क्या बना रहा है? दाल भात बनाया है, राजमा चावल बनाया आज, राजमा चावल। नहीं, मुझे राजमा चावल नहीं पसंद। क्या पसंद है फिर तेरे को? दाल भात। दाल भात ही है। इसको पता ही नहीं है कि राजमा को दाल बोलते हैं। तो चलो, मम्मी भी हमारे लिए दाल भात लेके आ गई है। वाह, लजीज खाना। ये देखिए दोस्तों, ऐसे तो इस लड़के का खाने का सिस्टम होता है। आपको की राजगद्दी, मम्मी यहाँ पे खाना रख रही है। आओ दगड़ी, तुम भी खावा राजमा चावल, दाल भात, सपोड़ा सपोड़, दाल भात सपोड़ सपोड़ी सपोड़ा को सपोड़ा को सपोड़ बोले बापू, बोले बापू। गया। अकू खाना खाने के बाद दवाई खानी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो ये देखिए, ये दवाई है मेरी, 3 गोलियाँ हैं मेरी। एक गोली मैंने सुबह खा दी थी, और ये 3 अभी के लिए है। 3 मतलब 4 टैबलेट सुबह है और 4 टैबलेट रात को है। अब हमें क्या बोलते हैं, परसों 28 तारीख को फिर डॉक्टर पे जाने हैं, तो देखते हैं। ये 3 ही टैबलेट है, मतलब 3 टैबलेट और लानी पड़ेगी। ये वाली कम हो गई है। दवाई उन्होंने ना फिट नाप तोड़ के दे रखी है, नाप के। और ये वाला भी है, ये देखिए, ये पंप लगा रखा है इन लोगों ने मेरा। तो चलो, दवाइयाँ तो हो गई हैं, और ये कान में भी डालनी है, ये नाक में डालनी है, और ये कान में डालनी है। हाँ, इसी के अंदर है। रात को ना नींद में डाली मैंने, पता नहीं। आमा देखियो। क्या बहुत ज़्यादा दिक्कत परेशानी है मेरी। देखो, आप भी
क्या बेटा? देखो आप खाओ। देखो देखो। होमवर्क दे रखा नहीं। है? हाँ देखो अच्छा, देखो। राइट। अच्छा, चेक भी नहीं किया? मैम ने होमवर्क चेक भी नहीं किया बिट्टू? नहीं। अच्छा, जा मजे आ गई तेरी। ले। वो ईद पे तो देखो ही नहीं। हाँ देख रही हूँ मैं बच्चा, देख रही हूँ। क्या चलती है रही कॉपी? हाँ ले अंकार ये मैंने कर देखे सबको। हाँ मैम ने कर रखे। वाह बेटे वाह। मैंने भी कर देखे। मैम ने भी कर रखे हैं। देख रहे हो मेरे बच्चे क्या है। हैप्पी बसंत पंचमी वाला। चल। तो हम पतंग भी आते हैं, जैसे वाली पतंग चले जिसकी हमारी आँख और दो आँख हो। अच्छा हाँ। ले ले ये कौन है पीछे? ब्लॉग बन रहा है भाई साहब। काम नहीं मिला आज आपको? ए, ये आज आपको को काम नहीं मिला वाला, होमवर्क नहीं मिला वाला। बच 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 भाई बच। ओके मजे आ गए इसके। नहीं मिला काम? कॉपी ढंग से रख। ये देखा कॉपी के हाल देखे। किसने किया बेटा ये कॉपी के हाल ऐसे? मैंने करे। मैंने तो इनको पंछी बना दे इनके। पंछी हाँ। तो यहाँ पे मैम ने कल इनसे क्या बनवाया बेटा? दा चल ठीक है ठीक है ठीक है। अच्छे से रख दे बैग के अंदर जब मैं बच्चा। मैंने तीनों को एक साथ रख देता हूँ। ओके दिखाता हूँ। आपको जैसा भी होगा भाई, अपने होमवर्क करने के लिए और अपने स्कूल का वर्क करने के लिए हमेशा पंचुअल रहता है आपको, है ना आपको? हाँ ये देखिए, ये देख कैसे पे करो। गुज्जा भाई गुज्जा। घुस जा भाई घुस जा। देख रहे हो इस लड़के को? घुस गया भी। ये देखिए मेरे आकू के सीन। किताब फीता डाले हैं? हाँ। अच्छा तू भी तो छोटा है। मैं इससे बड़ा हूँ। अच्छा ए बाबा नहीं, यहाँ पे रख, टेबल में रख, टेबल के नीचे रख। चल रखो। तब हम ना एक्स्ट्रा एक्टिविटी करेंगे, ठीक है? मेरी हाइट देखिए तो कितनी बड़ी है। हाइट नहीं है वो तो वेट है। एक ही टाइल में रख, एक ही टाइल में रख। नीचे उतर, पहले नीचे उतारे। आज सुबह से लाइट आ रही है जा रही है, आ रही है जा रही है। तो मेरे फ़ोन पे बैटरी भी बहुत कम है क्योंकि सुबह एक वीडियो एडिट करी, फिर मैंने बसंत पंचमी के लिए भी एक वीडियो बनाई और अब इस पे फिर अपलोड किया, ये किया वो किया। तो अब फ़ोन की ना बैटरी बिल्कुल लो हो गई है। तो बैटरी ख़त्म होने से पहले मम्मी से आज पंचमी स्पेशल एक गाना गाने को बोलते हैं और उसको फेसबुक पे अपलोड करते हैं क्योंकि आप लोग मेरी मम्मी के जो गाने होते हैं उनको बहुत प्यार दे रहे हो। तो चलिए मम्मी को बोलते हैं एक गाना गाए बढ़िया से, है ना? फिर मिलते हैं आप लोगों से, थोड़ी देर में मिलते रहेंगे। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, मम्मी लगी हुई है अपनी स्वेटर बुनने पे और अब मम्मी आज एक पंचमी स्पेशल गाना गाएंगी। पंचमी के गाना? हाँ जो भी गाना है भाई गाना पड़ेगा। ये देखिए उफ, चल बिता। ये देखिए दोस्तों, ये ऐसे ड्रामे हो रहे हैं इसके। तो कैसे लग रहा है मम्मी? आज बारिश हो रही है, ठंडी ठंडी बारिश हो रही है। ये यहाँ पर घेर मार दी बात, मैं भी सो जाऊंगी अब। ये देखिए, तो ये वाला मैंने इतना बना दिया है। ये देखिए कैसन लग रहा है, ये देखिए। सपा चट बीजी से भला नहीं लगा तू 100 रुपये साड़।
अजमान फोन का के कागे ताय दा ये सारा भीग गई वो बेचारी खानों को अपनी मर्जी से नहीं दी यार मम्मी भी, तू भी हर टाइम पे बस मैं देख गालियां क्या दिया पहले अपनी मर्जी नहीं दे तो क्या दिया टाइम दे। तो ये साल पहली बार तो बार का फुटी थी सर्दियों में टाइम अभी हमारी लड़ाई फुटी ते मैं यूं यार लड़े फुट गई महाभारत नहीं देखा यू कलर का नहीं गया देख सकते तो ABCD तो आई है। ये आपको एक्टिविटी बुक च BALL वॉल हो गया, SUN सन, HAT हैट। नहीं देख सकता मुंह पर से खाना मैं नहीं खाऊंगा बाबू मैं पहले लेके जो खाऊंगा मेरा नाक खांसी बंद है नहीं मम्मी, देखो खांसी ना हो ना, इसका ना ये हटा दे। दुनिया का अजूबा अजब अजब और गजब रैबिट यहाँ देखिए ये देखिए आपको क्या कारनामे आपको क्या है ये तो भूत बना दिया मैंने। मम्मी के ग्लव्स भी तो दिखा। भूत मम्मी के ग्लव्स दिखाओ भाई जरा सुमन का एक्सपेरिमेंट ये देखिए ये लगी हुई है ये भी आज मैं तो सियाण जाऊँ दो बाबा फिर वे क्या आज अब यह खुटी लड़े आज बहुत ज़्यादा ठंड है और ठंड में आज सिर्फ बिस्तर के अंदर बैठ रखे हैं अब बस मैं तो ये नहाने आज मेरे मुंह को भी सूझ होती है कर लो वो तो जड़बड़ बाद ही हम चकमे कहीं बोलते तू यार ठंडा मनाइयो अब बाज किए दुई पर आप पंचमी भी थे यार पंचमी थे यार आज और आज हम आपको दिखाते हैं कि पंचमी के दिन हमारे लिए क्या खाना बनाए स्पेशल। तो मैडम जी आज क्या पकाए हो? पता नहीं बस मैंने कुछ तो बना है। कढ़ाई पनीर बनाई है, इसमें सब्जी ज्यादा डाली है ना, ये कढ़ाई पनीर बनी है। और रोटियां बन रही हैं और आज मैं शर्ट पे जीती हूँ तो इस वजह से ही कढ़ाई पनीर बनी है। शर्त जीती है बोला आज बरका फूटेगी बोले मैंने बोला था वो सीड्स भी पीसना उसमें कौन सी सीट्स? वो थे पीसा नहीं मैंने। गड़बड़ सड़बड़ ठीक ठीक। अब दिखाते हैं आपको महाराज क्या कर रहा है। ये ना बोल बिस्तर पिया डबल बैठी अरे काक्षी बैठी या का तो बिस्तर पियाट तो बिस्तर के ऊपर बैठ रखा है क्या चीज वाणु के अंदर से और बाहर वीडियो कॉल की जा रही है। इसने अपनी शकल छुपा दी खाना खाने के बोलने के लिए चला को खाना खाने हाँ ले मामा प्रणाम कर दे मामा जी बना ए दिन सोल जा। तो चलो दगड़ियों आज खाना खाने चलते हैं कुछ मैं करती हूँ टीवी बंद जा ले जा खाना खाने चलते हैं। बस आजकल ऐसे ही हो रहा है खारे पी रहे सो रहे खारे पी रहे सो रहे खारे पी रहे सो रहे बस। और आज तो बाहर इतनी ज़बरदस्त ठंड है ना भाई क्या बताऊँ। और आज मैंने ना गोली भी खाई खाली पेट वाली ये मेरी बोली क्या बोलूँ यार। याद आ रही है तो ये देखिए दोस्तों आज हमारे घर में कढ़ाई पनीर बनी है रोटी बनी है और सैलेड कटा है भात है और हाय कैसा हो रहा मम्मी टेस्ट? थैंक यू टेस्ट करके बताओ ना ठंकू ठंकू क्या लगे हुए हो। अच्छा है ना मैंने तो कर दिया टेस्ट हैं ये देखिए अब नहीं बारी टेस्ट करनी। बे तू तो तेरी बारी तो इतनी ले ये परंपार है ना। वो तो यहाँ पे ये मेरी कॉफ़ी बन चुकी है नाइट की कॉफ़ी। मुझे आजकल कॉफ़ी पीने की आदत पड़ गई। देख रहे हो ना गंदा बच्चा है ना ये यहाँ देख रहा है पता नहीं क्या देख रहा है ये देखिए दोस्तों ये ले लिया मैंने सामान और अब मम्मी करेगी मेरे कान की ड्रेसिंग। ये देखिए दोस्तों मेरा कान का ड्रेसिंग हो चुका है और मम्मी की यहाँ पे सोने की तैयारी हो गई है। ये देखिए बुलबुल छात्र के वाला सीख बाबू बेका दिन तक नो माने लिख
यू क्या चाह रहे किले कुलेची जे जे मैंने बच्चे आकार ये देखिए। तो चलिए दगड़ियों, अब हम भी सोने की तैयारियां करते हैं। आज मेरे कान में दर्द हो रहा है भाई साहब, दवाई खाते हैं गड़मन हो जाते हैं। तेरे मुंह में जो तो धार पे ढंग से हाँ, मुन